गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग। भैया नमस्ते। आपने फोन करा था? हाँ भैया, मैं ठीक हूँ। मैं क्लास ले रही हूँ, आप मुझे बताओ जरूरी काम है। अरे अभी वो सो रहे हैं, उठे नहीं है। मतलब उठेंगे तो बात, उठेंगे तो मैं बात करा दूंगा। जाएंगे जाएंगे, उठाने जा रही हूँ। क्लास खत्म हो जाए मैं तो उसका। ठीक। गुड मॉर्निंग क्लास। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग। टुडे वी विल गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग। टुडे वी विल डू रिवीजन क्लास बिकॉज़ वी डोंट हैव द लास्ट क्लास टुडे, राइट? राइट यस। हां टुडे लास्ट क्लास बेटा। लास्ट क्लास टुडे, यू वोंट बी हैविंग द लास्ट क्लास टुडे, राइट? ओके मॉर्निंग मैम। हां ओनली फॉर टुडे इट हैज बीन कैंसिल्ड, right? I'm so getting geography revision. That is that you will tell me morning, what you. Ma'am. I said good morning, Gucha. I said we will do revisions. Now you decide geography or history. That is completely your choice. Ma'am, history. I'm history. Geography. I'm history. Ma'am, I had a few doubts in history. Okay, you can ma'am, ask. History. You can ask. Yes, Akansha. Ma'am, there is this part about liberal nationalism where it is given that in economic sphere, liberal nationalism means freedom of the market. Ma'am, what does freedom of the market mean? Just a second. हाँ जी, यस आकांक्षा। फ्रीडम ऑफ द मार्केट मीन्स, इफ यू रिमेम्बर व्हेन वी वर डूइंग द चैप्टर, आई टोल्ड यू दैट द रीजंस, द वेट्स एंड द मेजर्स विच वर देयर, दे वर नॉट स्टैंडर्डाइज्ड। इट वाज नेपोलियन हु डिड इट। सो बिफोर दैट एवरी प्लेस, एवरी रीजन हैड अ डिफरेंट वेट्स एंड मेजर्स। लाइक इफ आई से, इफ इन द प्रेजेंट टाइम इफ यू से 1 kg, 1 kg इज इक्वल टू हाउ मेनी ग्राम्स? 1000 grams. But you in those days, at one place it was 750 grams, other places it was 850, some other place it was 550 or 920. So it was not the same everywhere. So that is why this freedom of market plus the tariff barriers which were there, they were quite high. Like on every crossing of every territory, people were supposed to pay price, money. So because of this, people were not able to trade between the regions. They were confined only to their own territories. Am I clear now, Akansha? Yes, ma'am. Fine. What else? Ma'am, how did Napoleon improve transport and communication? Beta, transport and communication aise improve hua ki jab territories expand hui, to नए नए वो आए, आपका रेलवेज वगैरह आ गई थी, फिर जो है रोड्स डेवलप हो गए थे जिससे कि कनेक्टिविटी बन गई थी। तो कनेक्टिविटी बनने की वजह से ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन जो है वो स्ट्रांग हो गया था। मतलब ड्यूरिंग नेपोलियन ओनली दीज थिंग्स इम्प्रूव। बुक में भी दिया हुआ है आई थिंक, है ना? ठीक है। Yes, ma'am. Means what exactly you are not able to understand in that you ask me? No, ma'am, I got it. Bolo? Ma'am, I got it. Good morning, ma'am. क्या हो गया?
गुड मॉर्निंग मैम. अच्छा तो ये अरेंजमेंट लगाया तो नहीं थे किसी ने? अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक. Okay, we have B section also now. Yes, what else? Any other doubt, class? I have a doubt. Yes, Nena. Ma'am, can you please explain me this para that conservative regime set up in 1851 were autocratic. They did not tolerate criticism and dissent and sought to curb activities that questioned the legitimacy of autocratic governments. Okay, anybody in the class who would help me in explaining this to Nena? Ma'am, I can. Yes, beta. Ma'am, in this paragraph, they are supposed to tell us that the conservative regimes or the system, like the conservatism when it came. So, jab, the conservative regimes which were set up in 1815, they were like absolute. They were autocratic and they did not tolerate any sort of criticism, any sort of dissent. And they used to suspend every activity that used to question the conformity of their government. Nena, is it clear? Yes, ma'am. Ma'am, the activities are specified like the rallies against the government, like kind of. भाई सीधी सी बात है, आप शशि मैम को पसंद नहीं करते हो, आप उनको क्रिटिसाइज करोगे, शशि मैम को ये पसंद नहीं है तो वो क्या करेंगी, वो इस तरीके की कुछ चीजों को इम्पोज कर देंगी कि आप उनको क्रिटिसाइज ही ना करो, ठीक है, आपकी फ्रीडम ऑफ स्पीच छीन लेंगी कि भाई फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है आपको, आप जो है पब्लिक में एक्सप्रेस नहीं कर सकते अपने आप को. तो बहुत सारे उस टाइम पे एक्चुअली क्या था ना, मोनार्क जो ऑटोक्रेटिक रिजिम का मतलब होता है जहां पे एक इंडिविजुअल के हाथ में पूरा कंट्रोल होता है. तो उस टाइम पे बेटा दक्ष इज देयर इन द क्लास? नो ही इज नॉट देयर. ओके, तो उस टाइम पे ये था कि भाई मोनार्क्स जो थे उनको बहुत पावरफुल माना जाता था, पर क्योंकि फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद जो है बहुत सारे चेंजेस आए यूरोप में, बहुत ही ज्यादा अप्स एंड डाउन, एक मतलब ये हुआ कि भाई कंप्लीटली जो है चीजें चेंज हो गई, मतलब जो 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 मोनार्क जो थे अपने आप को बहुत स्ट्रांग और पावरफुल समझते थे, उन्हें भी कहीं ना कहीं लगने लगा कि भाई अगर लोगों के अगेंस्ट हम जाएंगे या उनकी विशेष के अगेंस्ट काम करेंगे तो मे बी जो फ्रांस में हुआ है वैसा कुछ हमें जो है हमें भी जो है देखना पड़ जाए या बेयर करना पड़ जाए. तो इसलिए जो है ये जो कंजर्वेटिव थे ये लोग ना अपनी पावर को छोड़ना नहीं चाहते थे, तो इसलिए राजा के नाम के एवज में, किंग के उसके एवज में ये अपने उल्लू सीधे करते रहते थे बैठ के, क्योंकि इनको प्रिविलेजेस मिलती थी व्हेन किंग, भाई जब किंग पावरफुल है तो इन लोगों को भी पावर मिलते थे, इनको भी प्रिविलेजेस मिलते थे, ये जो कंजर्वेटिव्स थे, दैट इज व्हाई दे वर इन सपोर्ट ऑफ मोनार्क्स, ठीक है. तो मतलब ये लोग क्या करते थे, इन्होंने जो है सेंसरशिप इम्पोज कर दिया, आप कुछ भी पब्लिक में रिलीज करने से पहले, गुड मॉर्निंग बेटा, जो आप कुछ भी पब्लिक में रिलीज करने से पहले यू हैव टू शो इट टू दी पीपल हु वर देयर, जो सेंसर बोर्ड के अंदर बैठे हैं उनको आप दिखाओगे कि भाई क्या आप छपवाना चाह रहे हो, है ना. जैसे एक सिंपल सी चीज है ना, हम घर में जब होते हैं, हम घर में विद फैमिली मेंबर्स वी आर क्वाइट ओपन विद ईच अदर, पर जब कोई बाहर वाला आता है तो ऑब्वियस ही बात है हम हर बात उस बाहर वाले के सामने नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, है ना. Yes, बस आप ये समझ लो कि ये जो कंजर्वेटिव्स थे ये कुछ इस टाइप के थे कि ये नहीं चाहते थे कि ये लोग जो गलत चीज कर रहे हैं वो पब्लिक को पता चले, या जिस तरीके का एक्सप्लॉयटेशन या जो भी इनका वे ऑफ कंट्रोलिंग था वो लोगों को पता चले. जैसे ब्रिटिश जो थे, ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी, उन्होंने इंडियंस पे जो है सेंसरशिप लगाया था, वर्नाकुलर एक्ट लगाया था, इल्बर्ट बिल जो है पास ऑन करा था, बहुत सारी चीज थी. हाँ, तो उसकी वजह से क्या हुआ था, उसकी वजह से जो इंडियंस की फ्रीडम इन्होंने छीन ली थी कि टू क्रिटिसाइज दी ब्रिटिश गवर्नमेंट, उनकी पॉलिसीज को क्रिटिसाइज करना, तो ठीक वही चीज जो है वहां पे भी हुई थी कि भाई ये जो कंजर्वेटिव थे इन्होंने लोगों के एक्सप्रेशन को जो है स्टॉप कर दिया था, फुल स्टॉप लगा दिया था, कहा आप आपस में कुछ भी करो बट पब्लिकली यू आर नॉट सपोज टू से एनीथिंग अगेंस्ट दी ऑटोक्रेटिक गवर्नमेंट. यस राइट, क्लियर? यस यस मैम.
Okay, anybody who could explain community government of Belgium? The third government that was there, Akansha? Ma'am, I'm not very sure about the topic right now. Okay, anybody else? Sorry, anybody else in the class? Ma'am, the third. Huh? Ma'am, may I? Yes, Yash. Ma'am, may I? Let Yash tell. Yes, Yash. Ma'am, community government was set up so that the rights can be, so that the rights of the small groups in a country can be respected. Like Belgium set up a community government for Germany, for the German community, so that their education, culture and language can be respected in the country. Yes. See, because see, this community government was something that gave, you know, a free hand to the people belonging to a particular community to resolve the issues or make laws related to the education, culture, and the language of that particular community. Say, for example, Germans. Germans were just 1% in the country. Still, their existence was considered, though they were just 1% of the total population. Still, they were respected, and whatever their issues were, they were to be given free hand to make laws for the same. This was the community government. I hope it is clear now. Yes, ma'am. Fine? Okay. Okay. Anything else, class? Ma'am, I wanted to know, ma'am, what is L? If it is like a unit, like what is it? Nahi, beta, Akansha, aapki awaaz clear nahi aa rahi hai, bachche, mere ko. Ma'am, I wanted to ask, what is L? What is? Is it like a unit? L. E-L-L-E. E-L-L-E. Beta, ye measuring unit thi. L-A. L-A. L-E. Yes, ma'am. It was a measuring unit. It was a measure. Jaise humare yahan pe, hum log kaise measure karte hain? Measurement kisme hum bolte hain? Centimeter. Meters and centimeters. Meter. बस वहां पे आके LA was the unit that was used for, to measure the cloth. ठीक है? Okay, ma'am. चलो, anything else, बच्चा? Excuse me, ma'am. Yes, बेटा, Shivanshi. Ma'am, what was the custom duty? Okay, anybody who could tell this, Dhruv? Customs duty क्या है, बताओगे? Dhruv Sharma? Shelly, do you know what was customs duty? Shreya? Ma'am, may I try? Yes, Yash. Ma'am, taxes which were paid for the for the transportation of material, for the transformation of goods from one place to another. Yes, or you can say the taxes, yeah. Or the taxes that were taken for the trade. For the import and export of the goods. Which were imposed on the goods when they were transported. जैसे Shivanshi, आप एक state से दूसरे, आप एक territory से दूसरी territory में जब जाते हो, India में, अगर आप देखो, अगर आप UP से जब आप वहाँ पे enter करते हो, Delhi में, Delhi के bus में enter करते हो, और फिर वहाँ से जब आप Gurgaon जाते हो, Gurugram जाते हो, That is Haryana. आपने दो states, दो एक UT cross करा और एक आपने state cross करा. तो आप जो tax pay करते हो, आप पैसे देते हो ना, कुछ toll tax देते हो? Yes, ma'am. For using the road. ठीक ऐसे ही customs duty जो थी वो आपकी जब आप सामान trade करते थे उन goods के ऊपर लगाया जाता था tax. ठीक है? आज की date में भी होता है ये tariff barriers आपने पढ़े होंगे? Economics में पढ़ा है भी नहीं? Yes, ma'am, we have read about. Ma'am, we have read it. Yes. हाँ, ठीक है? Okay, ma'am. And ma'am, what was the difference? हाँ, what was the difference between? Ma'am, what was the difference between the custom duty and the internal duty, custom, internal custom? अच्छा. Where in history only this is given? Yes, ma'am, it's given. Internal customs and
the customs. What did you say? Ma'am, custom duty and internal custom. देखो internal custom तो ये हुआ कि भाई आपने जैसे आप रहते हो रजतनगर नगर में, मैं रहती हूँ से महानगर में, ठीक है? तो आप जब रजतनगर नगर से महानगर में आओगे तो आपको कुछ टैक्स देना पड़ेगा। मेरे एरिया में आके जब आप अपना सामान बेचोगे तो कुछ प्रॉफिट तो हम भी कमाएंगे, नहीं कमाएंगे हमारे एरिया वाले? तो ये हो गया इंटरनल कस्टम, ठीक है? ठीक मैम, और बाकी तो आपको मैं समझाई चुकी दूसरा वाला, तो ठीक है, क्लियर? यस मैम, थैंक यू मैम। चलिए, एनी अदर डाउट्स? मैम, अंडर नेशनलिज्म एंड इंपीरियलिज्म देयर इज अ लाइन देते हैं। बोलो बेटा, ये जोर से बोलो, समझ नहीं आ रहा बच्चे। जय, यू आर नॉट ऑडिबल बेटा, माइक तो खोलो अपना। हाँ, एम आई ऑडिबल नाउ? बहुत ही फेंट वॉइस आ रही है आपकी, फिर चलो फिर भी आई एम लिसनिंग। हाँ बोलो। अंडर नेशनलिज्म एंड इंपीरियलिज्म देयर इज अ लाइन रिटन दैट बाय द लास्ट क्वार्टर ऑफ द 19th सेंचुरी nationalism no longer retained its idealistic liberal democratic sentiment of the first half of the century but became a narrow creed with limited ends. ye line explain karni hai aapko? Yes ma'am. Yeah, I think yehi wali to line hai. By the last quarter of the 19th century nationalism no longer retained its idealistic liberal democratic sentiment of the first half of the century, yehi wala to keh rahe ho? Yes ma'am. भाई इस ये वाला जो पैराग्राफ है या ये जो लाइंस है ये आपको ये बताती है किस तरीके से ये जो आपका, बेटा एक मिनट दो हमें, ये टेंथ भी आ रही है ना हमारे पास, ठीक है? यस मैम। ओके, अभी इनको भी से भी बात करेंगे। ये क्या बोलते हैं बेटा, इसमें ये बता रहा है कि भाई जो 19th सेंचुरी के बिगनिंग में क्या था, फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ, लोगों के दिमाग में क्या आया, नेशन स्टेट नेशन स्टेट नेशन स्टेट, पर बाद में क्या हुआ, धीरे धीरे बाय द एंड जो फर्स्ट हाफ जो आपका आ गया था तब उसमें क्या हुआ, उसमें क्या हुआ कि जो है लोग इतने ज्यादा इनटॉलरेंट हो गए। जब ये स्पेशली बाल्कन्स के कंटेक्स्ट में कहा जाता है, जो बाल्कन स्टेट्स हैं, हमने पढ़ा है ना कि किस तरीके से बाल्कन स्टेट जो थे जब ओटोमन एम्पायर ने अपना कंट्रोल रिलीज करा इनके ऊपर से, हाउ दे बिकेम यू नो इनटॉलरेंट फॉर ईच अदर और आपस में लड़ने लगे एक दूसरे की टेरिटरीज को कैप्चर करने के लिए। तो ये बेसिकली उनके लिए कहा गया है कि, और फिर दूसरा यूरोपियन जो बिग पावर्स थी दे ऑल्सो ट्राइड टू कैप्चर दीज स्मॉल स्मॉल कंट्रीज बिकॉज ऑफ देयर ज्योग्राफिकल लोकेशंस। उन्हें लगा कि भाई अगर ये छोटे छोटे एरियाज को ये कैप्चर कर लेंगे, छोटे छोटे कंट्रीज को कैप्चर कर लेंगे तो इनका जो कंट्रोल है वो थोड़ा स्ट्रांग हो जाएगा, क्योंकि इनकी जो ज्योग्राफिकल लोकेशंस हैं वो बहुत स्ट्रांग थी जिससे कि वो बाकी रीजन्स को भी कॉन्कर कर सकते थे। मतलब नेशन स्टेट का कॉन्सेप्ट तो चलो हमें समझ में आया, बट उसके अलावा भी दीज पीपल मेनी ऑफ द कंट्रीज विच वर पावरफुल कंट्रीज से फॉर जर्मनी रशिया ऑस्ट्रिया फिर आपका इधर ब्रिटेन, ये जो कंट्रीज थी ये इतने लालची हो गए थे कि इनको और टेरिटरीज अपने अपने कंट्रोल में लेनी थी। तो ये एक्चुअली इसके बारे में बता रहा है इस वाले की, ठीक है? ये बाल्कन स्टेट से रिलेटेड है ये वाला स्टेटमेंट जो है। ओके मैम, ठीक है। हाँ, व्हाट एल्स? यस वेरी गुड ज्योग्राफिकल लोकेशन विच वर कनेक्टेड टू से टू और थ्री अदर कंट्रीज वेर यू नो बाय कैप्चरिंग दोज कंट्रीज देवर दे कुड कैप्चर द अदर कंट्रीज एज वेल। स्मॉल कंट्रीज का इसमें वो नहीं था, स्मॉल कंट्रीज का मतलब ये हुआ कि भाई लोकेशन क्या है उनकी। जैसे अगर आप देखो चाइना, अभी रिसेंटली अब हम जब न्यूज देख रहे थे उसमें बताया कि भाई चाइना जो है, चाइना ने श्रीलंका को फाइनेंसेस दिए, उन्होंने उनको पोर्ट बनाने की वो इजाजत दी, तो इसलिए थोड़ी कि भाई श्रीलंका की बहुत इंपॉर्टेंस है चाइना की नजर में, उसका क्या मोटिव है चाइना का ऐसा करने के पीछे? डू यू नो, हैव यू हर्ड ऑफ दिस? यश, so that Sri Lanka takes the side of China in India, नहीं, और India को कंट्रोल करने,
है ना. And they can capture the Sri Lanka for taking the area. For yes, ma'am, for taking it. Sri Lanka ko to kar hi liya samjho. पर मोटिव क्या है? क्या श्रीलंका क्या बहुत पावरफुल कंट्री है? आप बताओ. हम बिकॉज़ दे कैन कंट्रोल ऑल द सराउंडिंग कंट्रीज ऑफ आवर अटैक फ्रॉम द नॉर्थ एंड वन विल अटैक फ्रॉम द साउथ. उनका एसएस और ओपन हो जाएगा टुवर्ड्स अदर प्लेसेस. ठीक है. यस, गॉट इट. यस, हां. यस मैम. मैम दे कैन कैप्चर अस मोर इजीली व्हेन दे हैव द कंट्रीज ऑल अराउंड अस. हाँ जी बोलो बेटा. यस, नैना वाज आस्किंग समथिंग. मैम, आई हैव अ डाउट इन दिस सम लाइंस दैट प्लीज एक्सप्लेन मी. हियर इट इज रिटन दैट द बाल्कन पीपल्स बेस्ड देयर क्लेम्स फॉर इंडिपेंडेंस और पॉलिटिकल राइट्स और नेशनलिटी and used history to prove that they had once been independent but subsequently been subjugated by foreign powers and I'm the last two lines also. This led to series of wars. Nahi, ye wala yahan pe. Hence the rebellious nationalists in the Balkans thought of their struggle as attempts to win back their long lost independence. Ye wala. Yes ma'am, and above lines from the Balkans. Bhai dekho, बाल्कन स्टेट्स कौन कौन से थे? पूरे नाम दिए हुए हैं यहाँ पे, उन कंट्रीज के नाम दिए हुए हैं यहाँ पे. वो बाल्कन स्टेट्स इसलिए कहलाते थे क्योंकि ओटोमन एम्पायर के अंडर थे वो. ठीक है, ठीक है, ठीक है. अब वो ये कह रहा है कि जब जो बाल्कन जो के जो लोग थे, जो पीपल दोज हु वर पार्ट ऑफ दैट बाल्कन स्टेट, वो ये क्लेम करते थे कि भाई जो उनकी हिस्ट्री थी, हिस्ट्री, वो ये प्रूव करना चाहते हैं कि भाई हिस्ट्री में पास्ट में कभी भी जो है वो इस तरीके से जो है कभी किसी के अंडर नहीं रहे हैं, वो हमेशा इंडिपेंडेंट रहे हैं, हमेशा उनके पास राइट्स रहे हैं, हमेशा उनके पास पावर रही है. तो उन्होंने अपनी हिस्ट्री को यूज करा टू शो दिस. जैसे जो जब ओटोमन एम्पायर ने उनको कंट्रोल करा हुआ था तब भी तो वो उनकी लड़ाई थी ना भाई, वो कैसे किसी के अंडर रह जाए. बट क्योंकि बाल्कन्स वर सॉरी दीज ओटोमन एम्पायर रूलर्स वर वेरी पावरफुल, वो अलग बात है कि बाद जो लेटर रूलर्स आए वो इतने इतने ज्यादा जो है स्ट्रांग नहीं थे जो कि आपके अर्ली ओटोमन एम्पायर के रूलर्स थे. और धीरे धीरे जो जो भी फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद जिस तरीके से चीजें यूरोप में चेंज हो रही थी उसका इम्पैक्ट भी जो है ओटोमन एम्पायर के ऊपर पड़ा. भाई जो लेटर रूलर्स थे क्योंकि ज्यादा पावरफुल नहीं थे, ज्यादा स्ट्रांग नहीं थे, इसलिए क्या कर रहे थे, क्या हो रहा था उनके साथ, इसलिए जो है वो लोग उन पे कंट्रोल भी नहीं रख पा रहे थे. और इन इन लोगों की जो स्ट्रगल थी टू गेट इंडिपेंडेंस उसकी वजह से अल्टीमेटली इन्होंने क्या करा था, जो ओटोमन एम्पायर था उन्होंने अपना पावर अपना जो है कंट्रोल छोड़ दिया था इनके ऊपर, कहा कि आप सब लोग इंडिपेंडेंट हो. अब ये छोटी छोटी कंट्रीज थी, बहुत छोटी छोटी. अब जब ये इंडिपेंडेंट हो गई तो इन्हें लगा कि अरे वाह ये तो बहुत अच्छी बात है, हम इंडिपेंडेंट हो गए, हमें अपना कंट्रोल मिल गया. अब क्योंकि ये छोटे एरियाज थे इन्हें लगा लाओ हम अपने अगल बगल वाले एरियाज को भी जो है कॉन्कर करें. तो वो उस फिर बाद में क्या हुआ, इनमें आपस में लड़ाई होने लगी फॉर गेनिंग कंट्रोल ऑफ ईच अदर्स टेरिटरी. पहले लड़ाई थी ओटोमन एम्पायर से ताकि वहां से वो फ्री हो जाए, जब वहां से फ्री हो गए तो फिर आपस में लड़ने लगे सो दैट दे यू नो एक्सपैंड देयर टेरिटरीज. ठीक है. Last para, where it is written that matters were further complicated because the Balkans also became the scene of big power rivalry. इसमें ये हुआ कि भाई Balkans जो थे छोटी छोटी countries थी, ठीक है, पर ये जो बड़ी countries थी, बड़ी powers थी यूरोप की, स्पेशली रशिया, जर्मनी, इंग्लैंड, ऑस्ट्रियो हंगरी, दे वर वेरी कीन टू कैप्चर दीज कंट्रीज क्योंकि इनकी जोग्राफिकल लोकेशन बड़ी सॉलिड थी. तो उसकी वजह से क्या हुआ, ये बाल्कन स्टेट जो थे ये कारण बने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का, क्योंकि इनको कैप्चर करने के चक्कर में जो बिग पावर्स थी उनमें आपस में टसल शुरू हो गई. Okay. हाँ. Yes, what else? If only 5 to 10 countries are fighting, why do we say that it's a world war?
बेटा वर्ल्ड वॉर इसलिए हो गया ना कि यूरोप की जो कंट्रीज थी दे वर डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, एक जो रशिया को सपोर्ट कर रही थी, एक जो अमेरिका के साथ थी। भाई सीधी सी बात ये थी कि एलाइज और एक्सिस के बारे में हमने पढ़ा है ना। अब एलाइज और एक्सिस जो थे उसमें क्या हुआ था, एलाइज और एक्सिस में यही तो हुआ था, बट आप ये समझ लो कि रशिया और अमेरिका अलग अलग थे, अलग अलग कंट्रोल कर रहे थे। भाई जापान वाज विद रशिया, यस मैम, तभी तो यूएस ने वहां जापान में हिरोशिमा और वो फेंका था, हिरोशिमा नागासाकी पे जो है बॉम्ब फेंका था, क्योंकि भाई जापान ने जो है उनका पर्ल हार्बर पे जो है डाला था बॉम्ब, तो उसका बदला लेने के लिए उन्होंने वहां पे कर दिया नेक्स्ट उसमें, ठीक है। तो ये जो बिग पावर्स थी, जो यूरोपियन पावर्स थी, ये वाली जो कंट्रीज जो हमने बताया, इन कंट्रीज में आपस में लड़ाई होने लगी टू शो कि भाई हम ज्यादा पावरफुल है। भाई ब्रिटेन तो अपने आप में था ही, ब्रिटेन की बहुत सारी कॉलोनीज थी, पर वर्ल्ड वॉर में क्या हुआ, ब्रिटेन हार गया, जो जो भी टेरिटरी जहां जहां से भी गए लोग, काफी जगहों पर ये लोग हार गए थे ब्रिटेन, तो ब्रिटेन को लगा कि यार ये क्या बात है, मतलब सरेंडर करना पड़ा उन्हें कई जगह पे, है ना। तो ये यहाँ पे नैना केवल इसमें इन्होंने ये बताया है कि किस तरीके से जो जो यूरोप की बिग पावर्स थी उनमें उनमें आपस में लड़ाई शुरू हो गई फॉर कैप्चरिंग दी बाल्कन स्टेट्स। बाल्कन स्टेट्स में ऑलरेडी आपस में लड़ाई चल रही थी, और तीसरा क्या हुआ, दूसरी चीज क्या हुई कि जो यूरोप की बिग पावर्स थी वो आके इनको कैप्चर करना मांग रही थी, तो उस चक्कर में बहुत ज्यादा जो है वो हो गया, और कुछ जो बाल्कन स्टेट्स है उन्होंने क्या करा, अपने आप सपोर्ट ले लिया कि ठीक है हम आपको सपोर्ट करेंगे, हम आपको सपोर्ट करेंगे, तो बिना लड़ाई झगड़े के वो मिल तो गए उनके साथ, पर क्या उसका जो इफेक्ट क्या हुआ, कि उसका इफेक्ट ये हुआ कि भाई बिग पावर्स में आपस में लड़ाई होने लगी फॉर कंट्रोलिंग। यस मैम, ठीक है, यस, एनीथिंग एल्स मैम? व्हाट डज सेंस ऑफ कलेक्टिव नेशनल यूनिटी मींस? वेयर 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 Ma'am, in on page number 27, here it was written that they were inspired by the sense of collective national unity forged in confrontation with imperialism. Achha. ये हुआ कि भाई कलेक्टिव नेशनल यूनिटी क्या होती है, कि भाई हम इंडिया को बिलोंग करते हैं, हमारी एक जैसी ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस हैं, हमारी हम जो है हमारे हमारी बहुत सारी चीजें सिमिलर हैं। जैसे फ्रांस यूरोप में क्या हुआ था, नेशनल नेशन स्टेट का कॉन्सेप्ट कैसे आया था, जो एक सिमिलर लैंग्वेज स्पीकिंग, सिमिलर जो है ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस, रिचुअल्स, मतलब सब चीजें जो एक जैसी सबकी थी, वो एक कंट्री बनके मैं बनना चाहती थी। ठीक ऐसे ही जो कॉलोनियल रूलर्स थे उनको उनकी पावर को खत्म करने के लिए या उनके कंट्रोल को खत्म करने के लिए लोगों ने एक दूसरे में आपस में लोगों को ये बताया कि भाई हम हमारी एक आइडेंटिटी है, हम जैसे इंडिया का एग्जाम्पल अगर आप दो तो उन्होंने कहा कि भाई हम इंडिया को बिलोंग करते हैं। इंडिया का जो पास था वो कितना स्ट्रांग था, इंडियन पास की बात अगर आप करो तो इंडिया में कभी कोई ऐसा रूलर नहीं हुआ है जिसने कि फॉरेन डोमिनेंस को जो है अपने पास रखा हो, जिसने कि फॉरेन डोमिनेंस को जो है अपने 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 ऊपर हावी होने दिया हो, तो ये लोगों को मतलब इन चीजों की वो दी जाती थी, क्या बोलते हैं, एग्जाम्पल्स दिए जाते थे। ठीक है, एग्जाम्पल्स दिए जाते थे कि भाई किस तरीके से जो है उनके एंसेस्टर्स वर वेरी स्ट्रांग, समझे ना। यस मैम, थैंक यू मैम। ठीक है, एक्सक्यूज मी मैम, मैम कैन यू प्लीज एक्सप्लेन दिस पार्ट ऑफ आयरलैंड? वेयर मैम? ऑन पेज नंबर 22 ऑफ हिस्ट्री मैम, पेज नंबर 22 लास्ट पैराग्राफ, आयरलैंड सफर्ड अ सिमिलर, यस मैम, हिस्ट्री जो स्कॉटलैंड के साथ हुआ वही आयरलैंड के साथ भी हुआ, स्कॉटलैंड को से जो है वो एक्ट में आ गए थे और उसको अपने कंट्रोल में ले लिया था, ठीक वही चीज आयरलैंड के साथ भी हुई थी, आयरलैंड को भी जो है इन्होंने अपने साथ एनेक्स कर लिया था। ठीक है, टू गेन हम दे हैड आल्सो एनेक्स इंडिया, इंडिया को एनेक्स तो नहीं करा था, इंडिया को कॉलोनी बनाया था बेटा,
Okay, ma'am. What to do? Doubts are so much. So many of the doubts are there. अच्छा अभी किसी और ने कुछ और भी पूछा था क्या पूछा था बेटा अभी किसी और ने कुछ और भी पूछा था एक मिनट रुको चैट खोल के देखें हाँ कैरिकेचर ये व्हाट इज अ कैरिकेचर हु विल टेल मी बेटा व्हाट इज अ कैरिकेचर डू यू नो आई एम पेंटिंग पेंटिंग्स कह सकते हो पिक्चर्स कह सकते हो है ना जैसे बेसिकली क्या होता है सार्कास्टिक पेंटिंग हाँ एग्जैक्टली जैसे जो आपके ये थे के आर नारायणन थे जो कार्टून्स बनाते थे पॉलिटिकल कार्टून्स यस मैम इन टाइम्स ऑफ इंडिया हाँ हाँ एग्जैक्टली तो ये कैरिकेचर्स आर यू नो मतलब दे आर पिक्चर्स और पेंटिंग्स और यू नो एक फनी डिस्क्रिप्शन जो देता है किसी अपने आप का या किसी भी एक्स वाई जेड पर्सन का ये कैरिकेचर्स कहलाते हैं ठीक है एम आई क्लियर यस मैम हाँ व्हाट एल्स मैम आई हैव अ डाउट इन सिविक्स हाँ जी पूछो बेटा Let me get my book. Ma'am, it is from federalism. It is from federalism. Nana, it is from federalism. Yes, ma'am. But federalism नहीं आ रहा है ना chapter. यूटी में तो पहला ही चैप्टर आ रहा है तो चलो अच्छा पूछ लो अगर आप पूछ रहे हो तो वैसे भी टाइम बचा ही नहीं है हमारे पास अब हाँ बताओ मैम इन वन ऑफ द पॉइंट्स ऑफ लुक एट सम कीज ऑफ फीचर्स ऑफ फेडरलिज्म मैम द थर्ड दैट नो मैम द फोर्थ पॉइंट दैट द फंडामेंटल प्रोविजंस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन कैन नॉट बी आपको ये पॉइंट समझ में नहीं आया है yes, वो ये कह रहा है कि अगर कॉन्स्टिट्यूशनल अगर किसी भी कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन में अमेंडमेंट करना है तो जो है केवल प्राइम मिनिस्टर बैठ के ये नहीं सोच सकते हैं या जो गवर्नमेंट रन कर रहे हैं वो ये नहीं कह सकते कि भाई हमें चेंज करना है जब तक पूर्ण बहुमत नहीं होगा मतलब कि एक गवर्नमेंट चेंज नहीं कर सकती है उसके लिए आपको स्टेट गवर्नमेंट जो लेजिस्लेटिव असेंबली है उसकी भी आपको सहमति चाहिए होगी राज्यसभा की भी चाहिए होगी लोकसभा की भी चाहिए होगी ठीक है मैं ये चाहूँ कि कोई प्रोविजन चेंज कर दूँ तो मैं अकेले नहीं कर पाऊंगी मुझे उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन में आपके जो अमेंडमेंट प्रोसीजर है उसके अंदर स्पेसिफाई करा हुआ है कि यूनिलैटरली आप अपने आप से कुछ नहीं कर सकते हो जब तक आपको कि वन थर्ड शायद या टू थर्ड वो नहीं मिल जाता है मेजोरिटी नहीं मिल जाती है फॉर परमिशन कि भाई हाँ ठीक है वी अग्री दैट लेट अस चेंज इट वन लेवल ऑफ गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों का जो है इसमें रजामंदी होनी चाहिए किसी भी उसको चेंज करने के लिए ठीक है yes, ठीक है व्हाट एल्स ठीक है एनीबॉडी एल्स ओके टेंथ बी एनी डाउट्स टेंथ बी इज देयर और नॉट नो मैम यस मैम नो मैम नो डाउट मैम नो डाउट्स नो मैम नो मैम ओके सी यस्टरडे आई शेयर्ड वन थिंग ऑन द स्टेटस डिड यू रीड दैट यस मैम यस मैम यस मैम प्रोन्नति नहीं मिलेगी
So it is for those who are not attending their classes. They should not be relaxed that we will be promoted to the next class. Ab ye strictly impose hoega, keeping in mind the complications that have come in the making of the results this year for class 10th. Agar agle saal bhi aisa hi kuch scenario rehta hai, to ye koi bilkul na soche ki unko promote kar diya jayega on XYZ basis. Theek hai? My motive was of sharing was this only, but I am not very much sure ki kitna iska wo hai. But agar ye media mein aaya hai, that means kahin na kahin ye kuch to chal raha hai. Theek hai? Ma'am, in that circular, there was written that a portfolio would be made for the students based on the marks of UT's internals and term 1, term 2, in which attendance will also be included. So that's why. That is why we have taken attendance also in the UTs. This is one reason. They have clearly specified those who will be missing on their UTs and pre-boards and, you know, everything. They will not be given grades or marks for any, for XYZ reasons. They will not be given. जैसे अब बहुत एक simple सा example है, हम जब बच्चों को call करते हैं तो they give us lame excuses. मतलब I know that they are active on Instagram, they are active on Facebook, they are active on some of the game applications. And वो पता है क्या reason देते हैं? We don't have the phone, we don't have the device, we don't have the data. They are playing on the other side and telling me, ma'am, my data pack is over, I cannot attend the class. तो ये जो attitude है, इससे हमारा थोड़ी नुकसान है बेटा, कोई हमारा तो कोई नुकसान नहीं, हमारी तो जिंदगी निकल गई है ना. पर आप कहाँ पे लीड कर रहे हो, ये चीज ये बताती है. एंड और सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या है, हमको तो वो बेवकूफ बना ही रहे हैं, वो अपने पेरेंट्स को भी बेवकूफ बना रहे हैं ये कह के कि वी आर टेकिंग क्लासेस, बट दे आर नॉट टेकिंग क्लासेस, दे आर बिजी प्लेइंग गेम्स. वन ऑफ दी व्हेन आई कॉल वन ऑफ दी पेरेंट्स, शी टोल्ड मी कि नहीं मैडम मेरा बच्चा तो क्लास ले रहा है. तो मैंने कहा जरा पूछिए कौन सी क्लास ले रहा है. मैंने कहा मैं तो क्लास में यहाँ पे हूँ. तो कह रहे नहीं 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 वो क्लास ले रहा है. मैंने कहा मेरे सामने पूछो कौन सी क्लास ले रहा है. द चाइल्ड कुड नॉट से एनीथिंग. तो ये एटलीस्ट चलो आप टीचर्स आपसे आपका कोई कहीं से कहीं कोई लेना देना नहीं है. एटलीस्ट योर पेरेंट्स हु आर स्पेंडिंग सो मच मनी ऑन योर एजुकेशन, एटलीस्ट उनका तो ख्याल करो, उनको के बारे में तो सोचो कम से कम. और ये एक ज्ञान वाली बात नहीं है, ये एक बेयर ट्रूथ है कि आप अपने आप को बेवकूफ बना सकते हो, आप पेरेंट्स को बेवकूफ बना सकते हो, पर ऊपर वाले को तो नहीं बना सकते हो बेवकूफ. कहीं ना कहीं आपको भी पता है कि दैट यू आर फूलिंग योर सेल्फ, और उस फूलिंग का क्या रिजल्ट निकलने वाला है. बच्चे मेनी ऑफ द स्टूडेंट्स आर वेरी हैप्पी द एग्जाम्स आर नॉट बीइंग कंडक्टेड 10th और 12th के, पर एक्चुअल में उनका क्या स्टेटस है वही लोग जानते हैं. अगर एग्जाम्स हो जाते तो वो क्या करते एग्जाम में, वो खुदा ही मालिक था फिर उनका. तो हम अपनी जिंदगी के साथ तो खेल नहीं कर सकते है ना भाई. हमारी लाइफ अभी पूरी पड़ी है, मतलब एज अ स्टूडेंट आई एम सेइंग कि अगर इफ आई एम अ स्टूडेंट, मेरे लिए तो मेरी लाइफ आगे पड़ी है ना. आई कैन नॉट डिपेंड ऑन यू नो दीज प्रोविजंस व्हिच आर गिवन बाय सीबीएसई. विल आई सेक्रीफाइस माय करियर बिकॉज ऑफ देयर प्रोविजंस. अगर उन्होंने मुझे एग्जाम में ऐसे ही पास कर दिया है, मुझे ग्रेस मार्क्स मिल गए हैं, तो डू आई नीड टू बी वेरी हैप्पी विद दोज मार्क्स. हो सकता है मैं ज्यादा डिजर्विंग थी, हो सकता है मैं 90+ 95 98 प्लस लेके आती, मुझे केवल जो है 90% मार्क्स दे दिए. तो वो एक सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी, क्योंकि हमारे अंदर कैलिबर जो है, हमारे कैलिबर के हिसाब से हमें मार्क्स अगर नहीं मिल रहे हैं तो हम किससे जाके शिकायत करेंगे बताओ. भाई मेरी एक्सपेक्टेशन ये थी कि मैंने एग्जाम्स नहीं दिए पर मैं बोर्ड्स में बहुत अच्छा करूंगी, बोर्ड्स हुए नहीं तो लॉस किसका हुआ, मेरा ही तो हुआ. क्योंकि जो मुझे पता था कि मैं डिजर्विंग हूं, मैं ज्यादा स्कोर कर सकती थी, बट एग्जाम्स हुए नहीं तो उसका ड्रॉबैक ये हुआ क्योंकि मैंने अपने इंटरनल्स नहीं दिए थे, मैंने इंटरनल्स में अच्छा परफॉर्म नहीं करा था. क्योंकि बोर्ड्स में ऐसा माना जाता है कि भाई जब बोर्ड्स होते हैं तो एक्सक्लूसिवली